एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल X24 मेडिसिन सुहेब इश्तियाक। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बच्चों का बेस्ट सिनारेस्ट ड्रॉप जो कि कफ एंड कोल्ड में काम आता है। ये सिनारेस्ट ड्रॉप जो है ये नवजात शिशु यानी कि छोटे बच्चों के लिए नज़ला, खांसी, जुखाम आदि में बहुत ही अच्छा काम करता है। दोस्तों, सिनारेस्ट ड्रॉप मेरा खुद का यूज़ किया हुआ प्रोडक्ट है और ये बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट देता है। सर्दियों के दिनों में बच्चे को नज़ला, खांसी, जुखाम, ठंड की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। इसमें अगर आप सिनारेस्ट दे तो काफ़ी अच्छा आराम होता है और इसका बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है। दोस्तों, अगर मैं आपको इसकी विशेषताएं बताऊं या इसकी डोज के बारे में, वो मैं आपको सब बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो सिनारेस्ट ड्रॉप है ये सेंचर फार्मा की है जो कि प्राइवेट लिमिटेड है। दोस्तों, इसका जो हम एमआरपी की बात करें वो 86 यानी कि 86 रुपये है और ये मैन्युफैक्चर भी सेंचर कंपनी द्वारा बनाई जाती है। दोस्तों, अगर मैं इसके साल्ट की बात करूँ तो इसमें एक तो पैरासीटामोल है, एक फेनाइलफेनरीन है हाइड्रोक्लोराइड के साथ और क्लोरोफेनजीमाइन मिथलेट के साथ। दोस्तों, अगर हम इसकी एमजी की बात करें, इसमें पैरासीटामोल 125 एमजी में है, हाइड्रोक्लोराइड जो होता है वो 2.5 यानी 2.5 एमजी में है और क्लोरोफेनजीमाइन मिथलेट ये 1 एमजी में है, जो कि बच्चों को एक दिन के बच्चे से लेकर आप इसको तकरीबन 1 साल या 1.5 साल के बच्चे तक को दे सकते हैं। इसकी डिवाइड डोज की बात करें तो उम्र के हिसाब से सभी को अलग अलग दी जाती है और इसका बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है और जो कि ये 15 ml में आती है और जिसका मार्केट मूल्य 86 रुपये है। और आप इसको एक बार इस्तेमाल करके देखें, बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा आपको। और अगर आपके बच्चे को कोई नमूनिया या ज़्यादा और प्रॉब्लम है तो आप कोई भी एंटीबायोटिक सिफोडोक्सिम या सिफेक्जिम में ले सकते हो। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।